अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी शफक सलीम और आज मैं आई हूँ अहमद डेयरी कैटल फार्म जो कि कराची डेयरी कैटल वाले एरिया में नागौरी सोसाइटी बिल्कुल अपोजिट बहरिया टाउन के। आए ना घुमाए, चलो इसको हम बांध देते हैं। मैं बांधू? अहमद इसके पास जाओ। अहमद कैसे हो? ठीक हो? आप ठीक हो गुड्डू?